अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना होना, अपने हाल को ना देखना, अपने ख्याल को देखना। जो अच्छे वक्त का इंतज़ार कर रहा है उस पर अच्छा वक्त ज़रूर आएगा। अल्लाह ताला का वादा है कि हर सख्ती के साथ आसानी है। अल्लाह ने सख्ती भेजी है, आसानी भी भेजेगा। तो जो मर्जी हो जाए, अपने हालात से अगर नाउमीद हो रहे हो, अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना होना। वक्त गुजर जाता है जी। और जो अभी मैसेज है जो अल्लाह ताला आपको सिखाना चाह रहा है उसको समझो, और अपनी बिल्कुल। लाइफ का जो पर्पज़ है ना उसको डिफाइन करो, उसको देखो। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी प्यारी दुआ है कि ओ मेकर रीमेक मी, ओ बनाने वाले मुझे फिर से बना। मैं अपनी ज़िंदगी को अपने हाथों लहूलुहान कर चुका हूँ, ए अल्लाह इसको अपनी ज़िंदगी समझकर इसमें फिर से जान डाल दे। तो अल्लाह इसको अपनी जान समझकर इसमें फिर से जान डाल देगा, लेकिन अब जब वो रीमेक करेगा तो ज़िंदगी को किसी मकसद के तहत गुजारना।